एक क्वेश्चन आता है कि नेचर ऑफ रूट्स पे, कि भाई इस इक्वेशन का रूट, इस इक्वेशन के जो रूट्स होंगे उसका नेचर क्या होगा। नेचर इन द सेंस क्या रियल रूट होगा, क्या रियल होगा, डिस्टिंक्ट होगा, रियल होगा, इक्वल होगा, या फिर नो रियल हो जाएगा। क्या किस तरह से हम पता करेंगे कि किस तरह का रूट्स होगा। तो देयर इज अ वे टू फाइंड आउट कि हम उसके नेचर को कैसे पता करें। नेचर को जानने के लिए एक फॉर्मूला है जो हम लोग ध्यान रख सकते हैं, जिसका नाम है डिस्क्रिमिनेंट। डिस्क्रिमिनेंट हम लोग डी कहते हैं, डी से याद रख सकते हैं। द फॉर्मूला फॉर दैट इज डी इज इक्वल्स टू बी स्क्वायर माइनस 4ac।